गाइस अभी इधर ठंड बहुत ज़्यादा है। अब मेरी नोज़ देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा ठंड है इधर। मैं आपको इधर दिखाता हूँ, ये देखो आप, इधर से पूरा का पूरा पहाड़ दिखता है। अभी हम ट्रैक करके ही जा रहे हैं ऊपर, पर बहुत मतलब ठंडा है, सांस थोड़ा चढ़ता है, बट आप थोड़ा ब्रीथ करके आप आराम से धीरे धीरे